iPhone 12 है, ये कॉलिंग स्पीकर डाल के दिया है। ये रहे हमारे भाई। ये लो भाई, कैसा लगा भाई? भाई बहुत बढ़िया काम करा है आपने, एकदम फर्स्ट क्लास। बढ़िया कर दिया, ओरिजिनल स्पीकर लगा के और दिया है। स्पीकर लगाया उन्होंने, तो ए, विजिट विजिट जरूर करें। एक दिखाऊंगा सेट हो कि रहा है भाई बस। का। iPhone 13 है। ये हमारी भाभी का फोन है। इन्होंने ठीक करवाया भाई, ग्लास चेंज कराया, ये देख लो ग्लास प्रॉपर फिटिंग के साथ है। दिया है कहीं इन्होंने भी मुझे। डेंट नहीं है। बाकी भाई बता देंगे। भाई औसम है, बिल्कुल फिटिंग बढ़िया। कैसी है भाई? ओरिजिनल फिटिंग है। ओरिजिनल फिटिंग है। इस कम वीडियो को शेयर करें भाई। कंपनी ना आया अगर यहाँ पर आए। कंपनी ना जाकर भाई यहाँ आए, इतनी बड़ी बात बोल दी भाई ने, तो काम कुछ अच्छा ही करके दिया होगा मैंने। एक बार आप भी विजिट करना है, इरफान टेलीकॉम पर विजिट करें, इस वीडियो को शेयर करें, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है। आईफोन एंड्रॉइड कोई भी फोन रिपेयर कराएं, मदरबोर्ड का भी काम करता हूँ मैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय। थैंक यू।